जी अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह जी रोज़ाना की तरह डेली कार्गो जाते हैं और आज भी माशाल्लाह जी 6 कार्गो जा रहे हैं। माशाल्लाह 6 पार्सल जा रहे हैं फिंचेस के, जिसमें गोल्डन फिंच हैं, रेड आइज गोल्डन और ब्लू स्प्लिट गोल्डन, 7 बेंगलाइज हैं और ज़ेब्रा फिंच की म्यूटेशन है। माशाल्लाह 7 पेयर हैं और गोल्डन फिंच के 4 जोड़े हैं, 4 पेयर बेंगलाइज फिंच के हैं और इसके अलावा फाउन जावा के 5 पेयर हैं और ये माशाल्लाह जी 4 जोड़े ये हैं। ये फैसलाबाद के लिए जा रहे हैं जी आसिफ भाई को, ये जावेद भाई को जा रहे हैं माशाल्लाह भावलपुर के लिए, और ये जा रहे हैं जी माशाल्लाह एक हमारे भाई हैं बाहर के मुल्क से, उनको जा रहे हैं 4 पेयर। ये जा रहे हैं जी माशाल्लाह 7 पेयर हैं ज़ेब्रा फिंच के। ये भलवाल सरगोदा के लिए जा रहे हैं माशाल्लाह, अल्लाह पाक भाई को मज़ीद बरकत दे। ये माशाल्लाह ये ज़ेब्रा फिंच के 7 जोड़े हैं बड़ी अच्छी म्यूटेशन में, और 2 पेयर ये हैं माशाल्लाह। ये फैज़ाबाद पिंडी फैज़ाबाद के लिए जा रहे हैं जी, और ये माशाल्लाह जी 2 पेयर ब्लू स्प्लिट के हैं और ये काशिफ भाई को जा रहे हैं पिंडी फैज़ाबाद के लिए। और ये एक रेड आइज गोल्डन की फ़ीमेल है माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत मादी है। ये आप देख सकते हैं सारे के सारे बर्ड प्यारे और ख़ूबसूरत हैं। अल्लाह पाक भाइयों को जो है इसमें तरक्की दे और अपने मकसद में कामयाब करे माशाल्लाह जी। अगर आप भी बर्ड मंगवाना चाहते हैं तो नंबर मेरे स्क्रीन पे शो हो रहा है। नंबर है मेरा 0380 65,000। लोकेशन मेरी लाहौर है। आल पाकिस्तान में कार्गो अवेलेबल है, आप आल पाकिस्तान से रब्ता कर सकते हैं बर्ड मंगवाने के लिए भी और सेल करने के लिए भी। माशाल्लाह बर्ड की क्वालिटी देखें और ख़ूबसूरती चेक करें। ये फाउन जावा के पेड़ हैं माशाल्लाह, बहुत ही अच्छे साइज़ में हैं, बहुत अच्छी क्वालिटी में, और ये माशाल्लाह ये गोल्डन फिंच है। तो आप अपने बर्ड सेल करने के लिए भी और बेचने के लिए भी, दोनों के लिए मेरे नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आती हैं। अगर इन बर्ड्स के बारे में मज़ीद मालूमात लेने के लिए आप जो है मेरे चैनल को विज़िट कर सकते हैं। इनके बारे में, मेडिसिन के बारे में, किसी भी चीज़ के बारे में आप रब्ता कर सकते हैं।